विभाग की भारी बारिश की चेतावनी के बाद चंपावत जिले में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश के चलते टनकपुर घाट एनएच कई जगह बंद हो गया है, जिस कारण कई वाहन और यात्री फंस गए। हालांकि एनएच के द्वारा मार्ग खोलने के प्रयास शुरू कर दिए गए हैं, लेकिन भारी बारिश और मलबा आने से मार्ग खोलने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं डीएम चंपावत ने लोगों से एनएच में यात्रा करने से बचने की अपील की।